मिस्टर नरेश बाबू प्लीज पिक अप द कॉल। नरेश बाबू, आपको किसी ने दिल से याद किया है? आपको किसी ने दिल से याद किया है नरेश बाबू, प्लीज पिक अप द कॉल। बहुत ही अर्जेंट बात है कि बहुत ही अर्जेंट बात है नरेश बाबू, प्लीज पिक अप द कॉल। थोड़ी सी टाइम निकाल कर, इतना सा टाइम निकाल कर मैडम से बात करें और फ़ोन को रिसीव करें। नरेश बाबू प्लीज पिक अप द कॉल। बहुत ही जरूरी बात करें नरेश बाबू, प्लीज़ बात को समझें, फ़ोन को रिसीव करें।